الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا صدق الله مولانا العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد گرامی قدر حاضرین و سامعین، اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں انسان کو ایک آزمائش اور امتحان کے لیے بھیجا ہے، اور چند چیزوں کا اسے اللہ پاک نے حکم دے دیا، اور چند چیزوں سے اللہ پاک نے اسے منع کر دیا۔ جن چیزوں کا اللہ تبارک و تعالی نے اسے حکم دیا ہے، ان اعمال کے کرنے کو نیکی کہا جاتا ہے، اور جن چیزوں سے اللہ تبارک و تعالی نے منع کر دیا، ان چیزوں سے بچنے کا نام تقویٰ ہے۔ گویا کہ پورے اسلام کی بنیاد دو باتیں ہیں، نیکی اور تقویٰ۔ چند چیزوں کے کرنے کا حکم دیا اللہ پاک نے، اور چند چیزوں سے اللہ تبارک و تعالی نے روک دیا۔ تو عرض کر رہا ہوں کہ جن چیزوں کے کرنے کا حکم ہے ان کو نیکی کہتے ہیں، اور جن چیزوں سے اللہ پاک نے منع فرمایا ان سے بچنے کا نام تقویٰ ہے۔ اور پورے اسلام کا خلاصہ یہ دو ہی باتیں ہیں، نیکی اور تقویٰ، نیکی اور تقویٰ۔ ان دو باتوں پر اسلام کی بنیاد ہے۔ اور پھر اللہ تبارک تعالی نے اس کائنات میں بنین و انسان کو پیدا فرمایا، تو اللہ تبارک تعالی نے مرد اور عورت سے اس کائنات کے نظام کو اللہ پاک نے چلایا۔ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ پاک نے پیدا فرمایا، اور آدم علیہ السلام کی تخلیق کا اور پیدائش کا مقصد ہی دنیا میں انہیں بھیجنا اور اللہ تبارک تعالیٰ کے احکام کا نفاذ کرنا۔ آدم علیہ السلام کو اسی مقصد کے لیے اللہ نے دنیا میں پیدا فرمایا۔ اور پھر آدم علیہ السلام کی تخلیق کے ساتھ اللہ پاک نے آدم علیہ السلام کا جوڑا حضرت امہ حوا کو پیدا فرمایا، اور قرآن مجید میں اس کا تذکرہ یوں ہے، یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء، کہ اس اللہ نے اس خالق کائنات میں ایک جان سے تمہیں پیدا کیا ہے، اور پھر اس ایک جان سے اللہ پاک نے ان کی بیوی حوا کو پیدا فرمایا، اور پھر انسانوں کی نسل کو اللہ پاک نے ان دونوں سے آگے بڑھایا۔
तो एक मर्द इस दुनिया में जिंदगी गुजारने में औरत का मोहताज है और एक औरत इस दुनिया में जिंदगी गुजारने के लिए मर्द की मोहताज है। अल्लाह तबारक ताला ने मर्द के अंदर औरत की जरूरत को पैदा फरमाया, औरत के अंदर मर्द की जरूरत को पैदा फरमाया और दोनों की जिंदगी को इस तरह से अल्लाह पाक ने एक साथ चलाया और ये क्यामत तक जिंदगी इस तरह से एक साथ चलती रहेगी। कायनात की तरक्की का बहुत बड़ा राज और कायनात की तरक्की का बहुत बड़ा जरिया दो चीजें हैं। उन दो चीजों से कायनात को तरक्की मिलती है, उन दो चीजों से अफराद को भी तरक्की मिलती है, उन दो चीजों से कौमों को भी तरक्की मिलती है। एक माल, अगर माल जायज और सही तरीके से कमाया जाए और सही तरह से उसे खर्च किया जाए, और दूसरा औरत का बड़ा किरदार है कायनात की तरक्की में, मर्दों की तरक्की में और मर्दों को आगे ले जाने में और नस्लों की तरबियत करने में औरत का बहुत बड़ा किरदार है। इस्लाम से पहले औरत की क्या हैसियत थी? रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जिस जिंदगी में तशरीफ लाए, आप अलैहिस्सलाम की बेअसत से पहले औरत का मकाम माशरे में कुछ भी नहीं था। एक जिस तरह से एक जानवर की हैसियत, एक हैवान की हैसियत होती है, वो हैसियत घरों में एक औरत को हुआ करती थी और उस औरत को जिस तरह से चाहा लोगों ने इस्तेमाल किया और जिस तरह से चाहा उससे फायदा उठाया, और जब अपने फायदे पूरे हो गए तो उसे एक जानवर की तरह जाया कर दिया। ये तरीक़ेकार ज़माने जाहिलियत में अहदरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत से पहले था। यहाँ तक कि औरत का वो फितरती ज़माना, फितरत का ज़माना आता था, जिस जमाने में आज हम ये कहते हैं कि औरत नमाज नहीं पढ़ सकती, रोज़ा नहीं रख सकती, उन अय्याम का जब ज़माना आता था तो औरत को घर से बाहर निकाल दिया जाता, घर के अंदर उसे रहने की इजाज़त नहीं होती थी और घर के बाहर एक छोटा सा झोंपड़ा बना हुआ होता था और उस झोंपड़े में अपने वो 5 दिन 6 दिन 10 दिन जो गुजारने होते थे वो दिन वहाँ गुजारा करती थी। कोई उसके साथ मेल जूल नहीं, कोई उसके साथ खाना पीना नहीं, उसे कोई छूता नहीं था, हाथ नहीं लगाता था, इसलिए कि उसकी निजासत समझी जाती थी, उसको नहूसत समझा जाता था। अल्लाह तबारक ताला ने इस्लाम में औरत को वो मकाम दिया कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु सल्लम ने अपने अमल से, अपने इरशादात से यह समझाया कि इस जमाने के अंदर औरत से सवाए इज़दिवाजी ताल्लुक के वो आप नहीं कायम कर सकते, बाकी किसी किस्म की कोई ममानियत नहीं है। औरत को घर में खाना बनाने की भी इजाजत दी, यहां तक कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने अमल से यह समझाया और बताया जिन अय्याम में फितरत के जो अय्याम थे, अजवाज मुतहरात रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सर मुबारक को अजवाज मुतहरात ने अपनी गोद में रख कर ये सबूत दिया और ये साबित किया कि इस जमाना में औरत की कोई नहुसत नहीं है, कोई गिलाजत और कोई गंदगी नहीं है। आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा इरशाद फरमाती हैं, मैं उस जमाने में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर मुबारक को भी धो दिया करती थी और मैं उस जमाने में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर मुबारक में कंघा भी करती थी। मतलब यह समझाया कि यह वो जमाना नहीं है कि जिस जमाने में औरत को मनहूस समझा जाए या उसे किसी कराहत की निगाह से देखा जाए। इस्लाम ने उस वक्त औरत को तहफ्फुज दिया। फिर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा खूबसूरत माशरा दिया और इतनी प्यारी जिंदगी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अता फरमाई जिसमें औरत के हुकूक मुतय्यन फरमाए। जब वो बच्ची है, उसका बचपना है, तो बाप की जिम्मेदारी करार दी कि अगर वो उसकी अच्छी तरबियत करता है, नेक तरबियत करता है और उसके बालिग होने पर उसके लिए मुनासिब शादी का इंतजाम करता है तो अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
फरमाया मैं ऐसे शख्स की जन्नत का जामिन हूं, मैं उसे जन्नत दिलवाऊंगा जो अपनी दो बेटियों की तरबियत करे। किसी ने कहा अगर एक दो बेटियां ना हो तो? आपने फरमाया एक की तरबियत करे जब भी उसे जन्नत मिलेगी। किसी ने कहा अगर बेटियां ना हो तो? फिर फरमाया अगर बहनों की तरबियत कर देता है इस तरह से और ये अच्छा किरदार अपनी बहनों के साथ अदा करता है तो भाई की जन्नत का भी मैं जामिन हूं। गोया के बहन की वजह से भाई को जन्नत मिल रही, बेटी की वजह से बाप को जन्नत मिल रही, और फिर जब इस दिवाजी जिंदगी से वो कायम हो जाए तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम में से सबसे बेहतरीन इंसान वो है जो अपनी घर वाली के साथ अच्छा सलूक करता हो और मैं तुम सबसे ज्यादा अपनी घर वालियों के साथ अच्छा सलूक करता हूं। बेहतरीन होने का मेयार क्या करार दिया? बीवी के साथ अच्छा बर्ताव। बेहतरीन होने का मेयार क्या समझाया? घर वाली के साथ अच्छा बर्ताव। और फिर यही औरत जब मां बनती है तो बताया कि बेटे के लिए इसके कदमों में जन्नत है। पूछने वाले ने पूछा अल्लाह के रसूल सबसे ज्यादा हक मेरे जिम्मे किसका है? आपने फरमाया मां का। फिर किसका है? कहा मां का। फिर किसका है? कहा मां का। फिर किसका है? कहा बाप का। तीन बार आपने मां को जिक्र फरमाया, उसके बाद आपने फरमाया बाप का। एक शख्स ने कहा अल्लाह के रसूल अगर मैं अपनी मां को अपने कंधे पर बिठाऊं और उसे मैं बैतुल्लाह का तवाफ करवाऊं और सफा मरवा की सई उसे कराऊं, इतनी मुकद्दस इबादत में उसको करवा लूं, क्या मैंने अपनी मां का हक अदा कर दिया? आपने फरमाया नहीं, आपने मां का हक नहीं अदा किया। एक ने कहा अल्लाह के रसूल अगर मां और बाप मेरे ऊपर जुल्म और ज्यादती करें तो क्या मुझे कुछ बोलने की इजाजत है? एक शख्स ने कहा मेरी माँ मुझे बुरा भला कहती है, कोसती है, डांटती है, क्या मैं उसके साथ किसी किस्म की सख्त जुमला कोई बोल सकता हूँ? आपने फरमाया नहीं, अगर जुल्म करे तो? कहा जब भी इजाजत नहीं है। अल्लाह के रसूल बद अखलाक है, बहुत बुरे अखलाक हैं उसके। आपने इरशाद फरमाया जब उसने आपसे निजासत को साफ किया था तो उस वक्त बद अखलाक वो न थी। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मां होने की हैसियत से भी इसे मकाम दिया। और फिर इस दिवाजी जिंदगी से जब मुंसलिक होती है तो सबसे पहली जिम्मेदारी यहां जब अपने बाप के घर में है तो सारे नाज नखरे इसके कौन बर्दाश्त करेगा? बाप। बाप इसकी किफालत करता है, बाप इसे अच्छा खिलाएगा, बाप इसे अच्छा पहनाएगा, इसे अच्छा पिलाएगा। अच्छी तरबियत पर बाप को जन्नत मिल रही है। और जब ये इस दिवाजी जिंदगी से मुंसलिक होती है तो शोहर को पाबंद किया गया है तुमने अब कमाना है, अब मेहनत और मजदूरी करके इसे भी खिलाना है। लियुनफिकु साअति मिन साअति वमन खुदिरा अलैहि रिज़्क़ुहु फलयुनफिक मिम्मा आताहुल्लाह। कितना खिलाना है? जो तुम्हारी हैसियत है, जिस हैसियत का तुम खुद खाओगे उसी हैसियत का इसे भी खिलाओगे, जिस हैसियत का कपड़ा खुद पहनोगे उसी हैसियत का कपड़ा तुम इसको भी पहनाओगे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी बताया कि औरतें जब तुम्हारे अक्द में आती हैं, बड़ी अजीब बात है, इसको गौर से सुनो। आपने फरमाया औरतें जब तुम्हारे अक्द में होती हैं तो वो अल्लाह की अमान में होती हैं। अल्लाह की अमान में, इस बात को मैं यूं समझाता हूं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब जमाना था और अरब में ये होता था कि अगर कोई शख्स किसी आदमी के अमन में आ जाता, अगर एक आदमी ऐलान कर देता कि फलां जो शख्स है उसकी फलां से दुश्मनी है लेकिन मैंने उसको अमन दे दिया है, ये कानून हो जाता था जो ऐलान कर देता था कि मैंने फलां को अमन दे दिया है, पूरे माहौल और माशरे में कोई आदमी उसको छेड़ नहीं सकता था, कोई आदमी उस पर हाथ नहीं उठा सकता था। क्यों? इसलिए कि इसको फलां शख्स ने अमन दिया है। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जब ये तुम्हारे निकाह के अंदर आती हैं तो ये अल्लाह के अमान में होती हैं, अल्लाह ने इनको अमन देकर, अल्लाह ने इनको हिफाजत
इजाजत देकर तुम्हारे अक्त के अंदर दिया है, तुम्हारे निकाह में दिया है, लिहाजा इनके मामले में अल्लाह से डरते रहना। अगर तुमने इनके साथ किसी भी किस्म की ज्यादती की तो अल्लाह तबारक तआला के अमन को आपने नुकसान पहुंचाया, अल्लाह की दी हुई हिफाजत को आपने पामाल किया। और एक अजीब बात, कुरान मजीद ने जहां तलाक के मसाइल को जिक्र फरमाया, इस कदर कड़े और सख्त मसाइल हैं तलाक के। कैसे कि अव्वल तो ये समझाया, अब गजुल मुबाहात इंद अल्लाह अत्तलाक, कि भाई तलाक की नौबत नहीं आनी चाहिए, नहीं आनी चाहिए, इसमें औरत की बेइज्जती है, बेइकरामी है, माशरे की तबाही है, मत ऐसा करना। अल्लाह के नजदीक जितने भी जायज काम हैं उन जायज कामों में सबसे ज्यादा नापसंदीदा अमल तलाक का अमल है। लेकिन अगर कहीं मियां बीवी के दरमियान में जिंदगी नहीं गुजर पा रही है और अल्लाह की हुदूद को दोनों कायम नहीं रख रहे तो मर्द को इख्तियार दिया। लेकिन इतना खूबसूरत सलीका तलाक का समझाया, इतना बेहतरीन तरीका तलाक का समझाया, तदरीजन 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 अहकाम बताए, कहा पहले समझाते रहो, समझाते रहो, समझाते रहो, समझाने से अगर बात काबू में नहीं आती तो फिर दूसरा तरीका यह है कि कुछ वक्त के लिए आप उसको अलग रख दो, अपने आप को उससे जुदा कर दो, एक कमरा अलग कर लो, बिस्तर जुदा कर दो। इससे भी अगर बात नहीं बनती है तो मुनासिब डांट डिपट भी कर सकते हो। इससे भी अगर बात नहीं बनती है तो फिर एक आदमी उसके खानदान का, एक आदमी तुम्हारे खानदान का बैठे, तुम दोनों को बैठाए, दोनों की बातों को सुने और सुनकर वो फैसला दे कि भाई तुम्हारी जिंदगी आपस में गुजर नहीं सकती। फिर हुक्म है मर्द एक पाकी के जमाने में एक मरतबा लफ्ज़े तलाक बोल दे और 3 माह जब तक गुजरेंगे नहीं उस वक्त तक ये उससे जुदा नहीं होगी। 3 माह के अंदर अंदर उसे भी इख्तियार है, अगर वो अपनी बात पर शर्मिंदा और नादिम हो जाती है मर्द उसको वापस ले सकता है, मर्द अपनी नजर अपनी राय पर नजर सानी कर लेता है, ये उसे वापस ले सकता है। बस इतना कह देगा मैंने रुजू किया, कहीं मोहल्ले में कहीं माशरे में किसी को पता भी नहीं चलेगा। इस तरह से ये तलाक के अहकाम समझाए। और जहां तलाक के अहकाम सूरतुल बकरा में अल्लाह ने बयान फरमाए हैं, 6 मरतबा इस लफ्ज को अल्लाह ने दोहराया, तिलका हुदूदुल्लाह, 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 अल्लाह की हदें हैं, अल्लाह की हदें हैं, मर्दो फला तअतदूहा, अल्लाह की हदों को पामाल नहीं करना, औरत के साथ ज्यादती करके अल्लाह की हद को पामाल मत करना, औरत के साथ जुल्म करके अल्लाह की हद को पामाल न करना। वमन यतअद्दा हुदूदल्लाहि फकद ज़लमा नफ्सा, जो अल्लाह की हद को पामाल करेगा, जुल्म और ज्यादती करेगा अपने घर के अंदर औरत के साथ, उसने अल्लाह की हद को पामाल करके अपने ऊपर जुल्म किया। देखने में उस पर जुल्म कर रहा लेकिन हकीकत में वो अपने ऊपर जुल्म कर रहा। इस तरह से हुकूक समझाए। उधर जहां मीरास की बात आई तो मीरास के अहकाम समझाए, लिज़्ज़करे मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन, तफसील से मीरास के अहकाम। औरत की मीरास को बुनियाद बनाकर उस पर मर्दों की मीरास की इमारत खड़ी की गई, औरत की मीरास को असल करार दिया गया, इसे तो मिलनी ही मिलनी है, इसे तो तुमने देना ही देना है, और अगर इसको तुम नहीं दोगे तो ये ज्यादती इसके साथ करोगे। जहेज तुम मत इसे दो, कोई जरूरी नहीं है, कोई फर्ज नहीं, कोई वाजिब नहीं, इसे जो इसका हक है मीरास में बाप की तरफ से, मां की तरफ से जो जायदाद बनती है उस जायदाद में इसका हिस्सा रखो। इसी तरह से फिर ये समझाया, मर्दों को हुक्म दिया, वआतुन्निसा सदुकात नहला, महर उनका लाजमी दो, अगर महर तुम नहीं दोगे और महर दिए बगैर तुमने सारी जिंदगी गुजार दी इसी तरह से, तो याद रखना सारी जिंदगी तुमने महर न दिया, देने का ख्याल भी ना आया, तो कयामत के दिन अल्लाह के दरबार में तुम जिना के जुर्म में गिरफ्तार करके ला जाओगे। इतना समझाया, ये औरत को हुकूक दिए इस्लाम ने, इतना तहफ्फुज है, इतना तहफ्फुज है। और यहां इरशाद फरमाया कि फइन करेहतुमूहुन फअसा अन तकरहू शैअन वयजअलल्लाहु फीही खैरन कसीरा, अगर तुम्हें कभी औरत की बात नापसंद हो जाए, उसकी कोई खसलत तुम्हें अच्छी न लगे, तो सब्र से जिंदगी गुजार लेना,
सबर से जिंदगी गुजारना। अल्लाह कह रहा है वाशिरूहुन्ना बिल मारूफ, अखलाक के साथ जिंदगी उसके साथ गुजारना। अल्लाह सिफारिश कर रहा है, अल्लाह सिफारिश कर रहा है। यूं समझिए कि कोई इलाके का बड़ा आदमी किसी शख्स के मामले में सिफारिश करे, भाई मैं सिफारिश कर रहा हूं। अल्लाह तबारक ताला सिफारिश कर रहा, वाशिरूहुन्ना बिल मारूफ, अल्लाह के नबी कह रहे मैं तुम्हें वसीयत कर रहा हूं कि औरतों के साथ अच्छा सलूक करना, मेरी वसीयत को औरतों के हक में तुम कबूल कर लो। ये अल्लाह के नबी इरशाद फरमा रहे, मेरी वसीयत को तुम अल्लाह तबारक ताला की रजा के लिए औरतों के हक में कबूल कर लो। तो किस कदर हुकूक अता फरमाए। और इसी तरह से ये इरशाद फरमाया वलहुन्ना मिस्लुल्लज़ी अलैहिन्ना बिल मारूफ, बड़े हुकूक हैं औरतों के, जिस तरह से मर्द के हुकूक हैं औरत के जिम्मे, इसी तरह से औरत के, इसी तरह से मर्द के जिम्मे भी औरत के हुकूक हैं, वो हुकूक अदा करे। ला तुज़ार्रा वालिदतुम बिवलदिहा, खुदा ना खास्ता अगर जुदाई की नौबत आ जाती है तो उस जुदाई की वजह से कहीं ऐसा ना हो कि औरत से उसका बच्चा ना छीना जाए, अगर वो दूध पिलाना चाहती है तो उसे पिलाने दिया जाए, इस मां को इस बच्चे की वजह से अजियत न दी जाए, ये हुकूक समझाए। वालल मौलूद लहू रिज़्क़ुहुन्न व किस्वतुहुन्न बिल मारूफ, और जब तक ये मां दूध पिला रही है, जुदाई गो के हो गई है दोनों के दरमियान में, तब भी जब तक ये दूध पिला रही है, इसके नान नफके, इसकी रिहाइश का, इसके अखराजात का तमाम तर बंदोबस्त शोहर के जिम्मे है, मर्द के जिम्मे है, बच्चे का बाप वो सारे अखराजात उठाएगा, अगर वो नहीं है तो बच्चे का दादा उठाएगा अखराजात, अगर वो भी नहीं है चचा उठाएगा अखराजात, वो नहीं है ताया उठाएगा, खानदान का कोई आदमी तमाम तर किफालत अपने जिम्मे ले कि इस मां के तमाम अखराजात खानदान वाले उठाएंगे। इतनी इज्जतें अल्लाह तबारक ताला ने दी हैं। वला तुमसिकूहुन्ना ज़िरारल लितअतदू, और फरमाया यूं न करना कि तुम उसके हक भी ना अदा करो और तलाक भी ना दो, उसको जरर पहुंचाओ। फतज़रूहा कल मुअल्लका, बीच में लटकाए रखो, ये न करना, ये हराम है तुम्हारे लिए। وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَنْ يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا صُلْحًا وَالصُّلْحُ خَيْرٌ, عورت کو اختیار دیا خلع کا, اگر تمہیں ایک مرد کے ساتھ نباہ نہیں ہو سکتا اور تم جان رہی ہو اور تمہارے خاندان والے بھی یہ فیصلہ دے رہے کہ اب تمہارا نباہ نہیں ہو سکتا, تمہیں شریعت نے خلع کا اختیار دیا ہے, कुछ माल दे के अपनी खुलासी इख्तियार कर लो और अपने लिए खुला ले लो, कोई मुजायका नहीं है। और इस तरह से अल्लाह तबारक ताला ने औरत के हुकूक को बयान फरमाया। सूरतुन निसा के अंदर, सूरतुन निसा के दो हिस्से हैं, एक हिस्सा औरत के हुकूक, सूरतुल बकरा का एक बहुत बड़ा हिस्सा औरत के हुकूक बयान करता है, सूरतुन नूर औरत के हुकूक बयान करती है, सूरतुल अहजाब में एक बहुत बड़ा हिस्सा औरत के हुकूक, सूरत तलाक मुकम्मल तौर पर औरत के हुकूक को बयान करती है। इतने हुकूक अल्लाह पाक ने जिक्र फरमाए। और अगर कोई शख्स इस पर तुहमत लगाता है, बिना वजह बदकारी की तुहमत लगाता है, जिना और बेहयाई की तुहमत लगाता है, तो कुरान कहता है वल्लदीन यरमून अल-मुहसनात सुम लम यातू बि अरबाति शुहदा फजलदूहुम समानीना जल्दा वला तक़बलू लहुम शहादतन अबदा। अगर किसी शख्स ने, किसी मर्द ने किसी नेक पाक दामन पर तुहमत लगाई है बेहयाई की, तो उसको 80 कोड़े की सजा दी जाएगी और माशरे में वो शख्स गवाही का काबिल नहीं रहा, कभी भी इस शख्स की गवाही कबूल नहीं की जाएगी, हमेशा के लिए मर्दूद शहादत है, उसकी गवाही रद्द कर दी जाएगी, अदालत में इसकी गवाही कबूल नहीं होगी, इसलिए कि इसने एक औरत पर तुहमत लगाई है। इन्नल्लज़ीन यरमून अल-मुहसनात अल-गाफिलात अल-मुअमिनात लुइनु फिद्दुनिया, फरमाया जो तुहमतें लगाते हैं औरतों पर, बेहयाई की, जिना की, बदकारी की तुहमतें लगाते हैं, फरमाया दुनिया में इन पर अल्लाह की फटकार होगी, लानत होगी अल्लाह की तरफ से, और आखिरत के लिए, आखिरत में सख्त अजाब इनके लिए होगा। ये सारे हुकूक अल्लाह ने इसके लिए जिक्र फरमाए। अब इसकी क्या जिम्मेदारी है, ये तो सब कुछ इसका तहफ्फुज़ है, इसे क्या जिम्मेदारी दी है, वो भी चंद बातें ज़हन नशीन फरमा लें ताकि वो भी अंदाजा हो कि औरत को अल्लाह ने क्या जिम्मेदारी दी है। जब आदमी अपनी जिम्मेदारियों का इल्म रखता है तो जिम्मेदारियों को पूरा करने की कोशिश करता है। एक शख्स को अपनी जिम्मेदारियों का इल्म ही नहीं है
हुकूक इतने समझाए, इतने हुकूक दिए, जिम्मेदारियां भी अल्लाह पाक ने दी हैं। क्या जिम्मेदारी है? इन तकैतुन फला तखदाना बिल कौल, ये जिम्मेदारी है कि अगर कहीं बात करने की नौबत आए, गैर महरम से बात करने की नौबत आए, तो तुम्हारी जिम्मेदारी है कि तुम्हारी जबान में नरमपन नहीं होना चाहिए, खुरदरापन होना चाहिए, सख्त गुफ्तगू तेरी होनी चाहिए। क्यों? इसलिए तेरे पीछे इज्जतमंद तेरा भाई है, तेरा बाप है, तेरे पीछे तेरा इज्जतमंद खानदान है। तेरा खानदान ये गवारा नहीं करता कि किसी गैर महरम के दिल में तेरे बराबर बारे में बुरा वसवसा और ख्याल आए। इज्जतदार खानदान ये गवारा नहीं करता कि तेरे खिलाफ, तेरे बारे में किसी के दिल में बुरा ख्याल आए। बदतीनत आदमी, बदमिजाज, बदचलन आदमी, उसके दिल में ख्याल ना आए। इसलिए सलीके की गुफ्तगू करना, वकुल न कौलम मारूफा, साफ बात कहना, चटक कर बात ना करना, खुरदरी बात करना। वकर नफी बुयूति कुन्ना, घर के अंदर रहना, घर से बाहर ना निकलना, ये जिम्मेदारी है तुम्हारी। घर के अंदर रहकर क्या करना? तरबियत करनी है, नस्लों की तरबियत करनी है। और क्या है? वला तबर्रज न तबर्रुज अल जाहिलियतिल उला, निकलने की नौबत आए अगर जरूरत के तहत, बाहिजाब होकर निकलना, चेहरे पर चादर डालकर निकलना, गरेबान पर चादर डालकर निकलना। इज्जतमंद भाई तेरा ये गवारा नहीं करेगा तुझे कोई गैर देखे, इज्जतमंद बाप ये गवारा नहीं करता, इज्जतमंद शोहर ये गवारा नहीं करता, इज्जतमंद बेटा ये गवारा नहीं करता कि तेरे ऊपर किसी गैर की निगाह पड़े। कुरान तो ये कहता है, वला यज़रिबन बिअर्जुलहिन्न लियुअलम मा युख्फीन मिन ज़ीनतिहिन्न, तेरी ये भी जिम्मेदारी है कि जब तू चले इस अंदाज से चला कर कि तेरे पाओ की आहट भी गैर महरम के कान तक नहीं जानी चाहिए। ये जिम्मेदारी समझाइए। ये नबी अलैहिस्सलाम ने खूबसूरत माशरा दिया है। और क्या कर? वह अतअन अल्लाह व रसूला, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत कर। वह अकीमन सलाता, नमाज कायम कर। वह आतीन ज़कता, ज़कात अदा कर। और ज़कात और खर्च करने के जज्बात नस्लों के दिलों के अंदर पैदा कर। अल्लाह पाक ने ये अहकाम नबी अलैहिस्सलाम के घराने को और उस घराने के तवस्सुल से पूरी उम्मत मुस्लिमा की माओं बहनों को ये अहकाम अता फरमाए। ये नबी का माशरा है, ये नबी ने खूबसूरत माशरा हमें दिया है, ये खूबसूरत दीन दिया है। और क्या? वज़कुर नमा युतलाफी बुयूतिकुन मिन आयातिल्लाहि वल हिक्मा, अपने घरों के अंदर कुरान की तिलावत करती रहना, अपने ईमान को जला बख्शती रहना, घर के अंदर नबी की सीरत के तज़किरे करती रहना, घर के अंदर आयशा सिद्दीका, हफ्सा, मैमूना रदी अल्लाह अनहुन्ना के तज़किरे होते रहें, फातिमा के तज़किरे होते रहें। तुम्हारे लिए मेयार वो ख़वातीन हैं, तुम्हारे लिए मेयार मगरिब का माशरा नहीं है, तुम्हारे लिए मेयार यूरोप का माशरा नहीं है। इन माओ बहनों के लिए मेयार आयशा, हफ्सा, खदीजा रजी अल्लाह अनहुन्ना हैं, जिनको रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कायनात में सबसे बेहतरीन औरतें हैं, सबसे बेहतरीन औरतें। तो सबसे बेहतरीन औरतों का की जो जिंदगी है उसको छोड़कर, उस जिंदगी को छोड़कर सबसे बदतरीन, जिनको कुरान जानवर कहता है, उलाइका कल अनआम, जो अल्लाह की हक बात को सुनने से कासिर, अल्लाह की हक बात को देखने से कासिर, बोलने से कासिर, रब का तारुफ जिनके पास नहीं, नबी का तारुफ जिनके पास नहीं, जो नबी को ना पहचाने, जो रब को ना पहचाने, जिस अजीम शान नबी को जानवर भी पहचानते थे कि ये अल्लाह का रसूल है, ये खातम अल मुरसलीन है, ये अल्लाह का रसूल है, उस नबी की सीरत को जो ना पहचाने, वो माशरे के अंदर क्या इंसान कहलाने का लायक है? और ऐसे माशरे के पीछे आदमी चले और उस जिंदगी के पीछे इंसान अपनी जिंदगी को, उन लोगों को, यूरोप वालों को, उस बदतरीन माशरे को जहां माँ की तमीज नहीं, बहन की तमीज नहीं, बेटी की तमीज नहीं, वो सब तमीजों से आरी हो चुके हैं, उस माशरे को हम मेयार करार दें, वो हमारे लिए मेयार बनेगा। क्या क़यामत के दिन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम जवाब देंगे कि क्या हमारे लिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घराना मेयार नहीं था? आपकी अजवाज मुतहरात जो हमारी माएं थीं वो हमारे लिए मेयार नहीं थीं? रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियां हमारे लिए मेयार नहीं थीं?
ये माशरा हमारे लिए मेयार है। और सुनो क्या जिम्मेदारी समझाई, इन्नल मुस्लिमीन, इस्लाम इसके चेहरे से, इस्लाम इसके जिस्म पर इस्लाम छलक रहा हो। इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल मुमिनीन वल मुमिनात, दिल के अंदर ईमान हो, दिल के अंदर अल्लाह की मोहब्बत हो, अल्लाह के अहकाम की कदर उसके दिल के अंदर मौजूद हो, वल कानितीन वल कानितात, खुशू और खुजू उसकी जिंदगी के अंदर हो, तवाज़ो हो, शोहर की फरमा बरदार हो, शोहर की फरमा बरदार हो। और शोहर की फरमा बरदारी को सिर्फ जिम्मेदारी नहीं, सिर्फ जिम्मेदारी नहीं, शोहर की फरमा बरदारी को उसकी इबादत करार दिया, शोहर की फरमा बरदारी को उसकी इबादत करार दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 5 वक्त की नमाज अगर पढ़ लेती है, रमजान के रोजे रख लेती है, जायज मामलात में शोहर की इताअत कर लेती है, जन्नत के 8वें दरवाजे इसके लिए खुले हुए, जहां से चाहे दाखिल हो जाए। ये इबादत है, ये घर की जिंदगी इबादत है। जब इस इबादत की जिंदगी से आरी होकर वो आजादी चाहती है, बाहर निकलती है, रोड पर आती है, आजादी चाहती है, तो फिर ये कौन सी आजादी है? बाप से आजादी चाहती हो, मां से आजादी चाहती हो, शोहर से आजादी चाहती हो, खानदान से आजादी, कौन सी आजादी है? इतनी खूबसूरत जिंदगी घर की, इतनी प्यारी जिंदगी घर की, जब घर के अंदर उसका वो गर्म सालन गर्म करना भी बायस इबादत, उसका घर के अंदर बिस्तर झाड़ना भी बायस इबादत, उसका बच्चों की तरबियत करना भी बायस इबादत, यहां तो इबादत और यही काम जाके बाहर के माशरे के अंदर मुलाजमत और मजदूरी के तौर पर करे और उसको वो आजादी समझे, ये कौन सी आजादी है? अपने बच्चों की तरबियत सिर्फ जिम्मेदारी नहीं, इबादत है। शोहर की खिदमत गुजारी सिर्फ जिम्मेदारी नहीं, इबादत है। और इस इबादत से, इससे अगर आरी होकर बाहर की जिंदगी में वो जाती है तो वो तो उसके लिए जिल्लत और खारी है, वो जिल्लत और खारी की जिंदगी है। और अजीब बात बताऊं, कुरान में जहां हिजाब का हुक्म औरत को दिया गया तो वहां हिजाब के हुक्म में, पर्दे के हुक्म में एक जुमला है, ज़ालिका अदना अय्युरफना फला युज़ैन, कहा ये पर्दा ये आजाद खवातीन की पहचान है। और उस जमाने के अंदर एक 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 बांदियां होती थी, लोंडियां होती थी, लोंडियों से जिनके पीछे उनका इज्जतमंद बाप नहीं, भाई नहीं, शोहर नहीं, उनसे जुदा होने के लिए तुम्हें पर्दे का हुक्म दिया गया। तुम्हारे पीछे खानदान है, तुम्हारे पीछे इज्जतदार खानदान है। और फिर इरशाद फरमाया, वस्सादिकीन वस्सादिकात, जो ईमान दिल के अंदर है, जबान में वो ईमान हो, अमल में वो ईमान हो, सच बोलने वाली हो, वस्साबिरीन वस्साबिरात, सब्र उसकी जिंदगी में मौजूद हो, वल शईन वल खाशियात, तवाज़ो आजी उसकी जिंदगी में हो, वल मुतसद्दिकीन वल मुतसद्दिकात, अल्लाह की राह में खूब माल खर्च करने के जज्बे हो, वस्साइमीन वस्साइमात, और इसी तरह से रोजे का अहतमाम घरों के अंदर हो। नस्लों की तरबियत इबादात से होती है, अमल से तरबियत होती है, कुरान की तिलावत से नस्लों की तरबियत होगी, ये नेकी का असर नई नस्लों के अंदर पैदा होगा। और वस्साइमीन वल हाफिज़ीन फुरूजहुम वल हाफिज़ात, अपनी इज्जतों की हिफाजत करेंगे, ये जिम्मेदारियां समझाई हैं। वज़्ज़ाकिरीन अल्लाह कसीरन वज़्ज़ाकिरात, और अल्लाह का जिक्र कसरत से करें, खूब अल्लाह को याद करें। जिस खातून के अंदर ये 10 खूबियां पाई गईं, अअद्दल्लाहु लहुम मग़फिरतन व अजरन अज़ीमा, अल्लाह ने उसके लिए बड़ी मग़फिरत का वादा फरमाया है। तो ये जिम्मेदारियां समझाई हैं घर की, ये घर की जिम्मेदारियां हैं। इस तरह से औरत घरेलू जिंदगी गुजारे। मेरे अजीज दोस्त और बुजुर्गों, ये जो प्रोपगंडा है, ये सख्त प्रोपगंडा है, बेहयाई को फरोग देना है और माशरे के अंदर से हयादारी को खत्म करना है और इस्लाम की इज्जत को पामाल करना और तबाह करना है। हमें इस किस्म के फासिद और इस किस्म के बेहुदा नजरियात का हमेशा साथ नहीं देना चाहिए, मुखालफत करनी चाहिए, कम अज कम दिल में तो उसको बुरा जानना चाहिए कि ये गलत है। जो कुरान ने औरत को हुकूक दिए, जिम्मेदारियां दी, वो सबसे बेहतरीन जिम्मेदारियां, जिस मालिक ने बनाया, जिस अल्लाह ने पैदा किया, वो जो जिम्मेदारियां दे रहा, वो जो हुकूक दे रहा, वो हुकूक सबसे बेहतरीन है, वो हुकूक सबसे बेहतरीन, वो जिम्मेदारियां सबसे बेहतरीन है। तो ये समझने की जरूरत है। अल्लाह तबारक तआला हम सब के लिए समझना, अमल करना आसान फरमाए।